सामने से सामने से भाई इधर खड़े हो जाओ इधर खड़े हो सारे इकट्ठे हो जाओ भाई इधर खड़े हो जाओ इधर करिए फिर नरेश शुरू करें बता यार ये भी अच्छा एक कोई इतना ना भाई तो बना ला अब 51 ज्यादा जाए तो फिर ऐसे दूर नहीं तरीक को बना सामने से ये देखो सामने से
एक और यहाँ पे एक छोटा जानवर है ना, तो इसका बॉडी वेट का 3% देना होता है, जैसे 300 कर रही है